एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में आगामी 3 दिन प्रबल वर्षार संभावना रही। भारतीय पाणीपाग पक्षर यह पूर्वानुमान तेज आज दृष्टि रखी 24 जिला को येलो अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र। तेज आगामी दिन में ओडिशार केउं जिले में अधिक मात्रा वर्षा रही केउं जिला को बिजुली घड़घड़ी सतर्कता जारी कर भिडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर किंतु ता पूर्व भिडियो गोटे लाइक करूँ सांग सहित भिडियो अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ। आपण मैंने आम चैनल पर नुआ प्रथम थर पर आम न्यूज को देखुए ताले आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिए। आपण मैंने आम न्यूज को केउं जिले देखुं तो कमेंट बॉक्स में निहाती जनइबे जहाद्वारा जब भी जेकोसी न्यूज रिलेटेड लाटेस्ट पाणीपाग सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। तेज चलतु आ लेट नक बर्तमान खबर उपर नजर पकेबा। तेज राज्य में आगामी 3 दिन प्रबल वर्षार संभावना रही दृष्टि रखी आज 24 जिला को येलो अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र। यह सब जिलागुड़िक हूँ मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर बरगड़ सोनपुर संबलपुर झारसुगुड़ा केन्दुझर देवगढ़ कलाहांडी नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा कटक और जगतसिंहपुर में गोटे कि दुईटी स्थान जोर वर्षा सहित 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार आशंका कर सब स्थान में गोटे कि दुईटी स्थान में वज्रपात सह वर्षा बिजुली होबार आशंका कर अलर्ट रहा पाणीपाग विभाग सूचना देछि। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार वायुमंडल सक्रिय एक घूर्णिबलय जो वर्षा जारी रही। राज्य उपकूलवर्ती अंचल मध्यम प्रबल वर्षा सहित अभ्यंतर ओडिशा किछि स्थान में हालुका वर्षा होइपारे। या सहित केतक स्थान में घड़घड़ी बिजुली सह झड़ वर्षा होबार आशंका कर तेज राज्य में आगामी 3 दिन प्रबल वर्षार संभावना रही दृष्टि रखी आज 24 जिला को येलो अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र। यह सब जिलागुड़िक हूँ मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर बरगड़ सोनपुर संबलपुर झारसुगुड़ा केन्दुझर देवगढ़ कलाहांडी नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा